जय हिंद फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त आज का होस्ट करण प्रसाद और आप देख रहे हैं आपका फेवरेट यूट्यूब चैनल पेट प्लाजा। आज मैं एक वेलकम करता हूं नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आज का वीडियो है सेंट बर्नार्ड के पपी के बारे में, जो कि 45 डेज के पपीज है। बहुत हेवी, बहुत ब्रॉड हेड है। जो फ्रेंड लार्ज ब्रीड रखना चाहते हैं वो फ्रेंड आप ले सकते हो इस पपी को, जो कि जिसका घर बहुत बड़ा है, एक विला टाइप का घर है, एक गार्ड डॉग। ये एक बहुत अच्छे क्वालिटी का गार्ड डॉग बन सकते हैं, बहुत फैमिली डॉग भी बन सकते हैं फ्रेंड। बच्चों के साथ बहुत अच्छा, बहुत एडजस्ट कर लेते हैं। बहुत लार्ज ब्रीड के पपी बच्चे हैं ये, ठीक है। बहुत ब्रॉड हेड है, बहुत लार्ज है, आप देख सकते हो। मार्किंग में बहुत प्रॉपर मार्किंग है। ये मेल का प्राइस है 25,000 रुपीज़, फीमेल का प्राइस है 22,000 रुपीज़, जो कि बहुत रीजनेबल रेट और बहुत कमाल का क्यूट सा पपी मिल रहा है आपको। कोलकाता में ही अवेलेबल है। कोलकाता के बाहर जो भी फ्रेंड इसको लेना चाहते हैं वो उनके लिए डिलीवरी पॉसिबल हो जाएगा। बस डिलीवरी कॉस्ट आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, जो कि रीजनेबल डिलीवरी कॉस्ट आपको देना पड़ेगा। जो फ्रेंड कोलकाता में रहते हैं वो आके देख सकते हो पपी को। बहुत अच्छा क्वालिटी का पपी है, ब्रॉड हेड के साथ, ठीक है। मार्किंग है, इसका फेदर भी बहुत फ्लफी सा, बहुत सॉफ्ट है, बहुत सिल्की सा है, आप देख सकते हो वीडियो में, ठीक है। चलते हैं वीडियो को। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड, जो भी फ्रेंड मेरे यूट्यूब चैनल न्यू है प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और उसके पास एक बेल आइकन अपेयर हो जाए, उसको भी क्लिक कर दे, ठीक है, ऑल करके, कि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ यूट्यूब चैनल में सब आपको पास पहुँच जाए यूट्यूब नोटिफिकेशन के माध्यम से। और जो भी फ्रेंड को मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करे और शेयर करना है फ्रेंड सर्कल में। चलते हैं वीडियो की तरफ फ्रेंड। वीडियो ना घोड़ा ये हाल धोन যেমন ঘোরা ঘোরা তুই যা, তুই ধর।